हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ केयर। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे सॉल्वेंट कोल्ड सिरप के बारे में कि यह सिरप बच्चों को कौन कौन सी समस्या में दी जाती है। फ्रेंड्स, यह सॉल्वेंट कोल्ड सिरप है यह जो इप्का कंपनी बनाती है 60 ml में आती है। इसकी एमआरपी की बात करें तो यह देखिए 64 रुपये में आपको 60 ml सिरप मिल जाएगी। जो इप्का कंपनी की है बहुत बड़ी कंपनी है फ्रेंड्स। और इसकी कॉम्पोजिशन की बात करें तो पैरासीटामॉल 125 mg में होता है, फेनिलफेनिनामिल जो होता है और हाइड्रोक्लोराइड होता है 5 mg में होता है, क्लोरोमफेनिनामिल जो होता है मिलेट 2 mg में होता है। यह इसका सॉल्ट होता है, इतनी mg में यह पाई जाती है इनकी। और फ्रेंड्स, जानते हैं इसको कौन कौन समस्या में इस बच्चों को देते हैं। तो फ्रेंड्स, यह सिरप जो है बच्चों को खांसी, जुखाम, सर्दी, नज़ला, जकड़न, इस समस्याओं में, छींक आना, इन समस्याओं में इस सिरप का यूज़ बच्चों को कराते हैं। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। इसके डोज़ के बारे में कि बच्चों को क्या क्या डोज को दे सकते हैं और कौन सी एज के बच्चों को इसको दिया जाता है। साल के ऊपर के बच्चों को कराया जाता है। और फ्रेंड, इसका डोज जो होता है 2.5 साल से 5 साल के बीच अगर आपका बच्चा है तो 5-5 ml दिन में 2 बार आप दे सकते हैं। अगर आपके बच्चे के एज अगर 5 साल से 10 साल के बीच में है तो आप 5-5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर बच्चे को और कोई प्रॉब्लम है तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह ले लें कि आपको यह मेडिसिन देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। ये फ्रेंड जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्योंकि कोई भी मेडिसिन अगर हम ले रहे हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में मुझे पता होना चाहिए कि इसको लेने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उनको सिरप होती है, इसका जो साइड इफ़ेक्ट होता है बेचैनी, लालिमा, दिव्य दृष्टि में दिक्कत, डायरिया और इंडाइजेशन, इस प्रकार की प्रॉब्लम इसको हो सकती है इस सिरप को लेने के बाद। और अगर इस सिरप को लें तो एक बार डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद इस सिरप को यूज़ करें। और फ्रेंड्स, यह सिरप सॉल्वेंट कोल्ड जो सिरप है बहुत ही बेस्ट कंपनी की है और बहुत ही अच्छा काम करती है। यह आपको हर मेडिकल स्टोर पे कहीं भी आप इसको आसानी से ले सकते हैं। हर मेडिकल स्टोर पे आपको यह सिरप मिल जाएगी। जो 64 रुपये इसकी एमआरपी होती है 60 ml में होती है। दोस्तों की वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। थैंक यू।